साथियों नमस्कार। मनीष होम्योपैथिक क्लिनिक में सभी लोगों का स्वागत है। आज ह हम आपको बताएँगे खाँसी को ठीक करने की होम्योपैथिक सिरप। उसके पहले अगर चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो पे कमेंट भी करें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। यह है बीजल मिक्सचर सिरप, कफ मिक्सचर। ये आपके खाँसी को ठीक करेगी। बात करेंगे इसको जो लेने का तरीका है। एडल्ट में 10 ml है और चिल्ड्रन में 5 ml है। ठीक है, 2 टाइम, सुबह शाम। बात करेंगे इसकी प्राइस की। इसकी प्राइस है 280 रुपये है। छाती में भारी घबराहट वाली बलगम को कम करता है। खांसी के प्रबल वेग को कम करके कफ को निकालने वाली औषधि है। सांस नली रोग, गले की सूजन, सांस प्रणाली शोथ और दम घुटने वाले कफ में उपयोगी है। 10 ml सुबह शाम लेंगे, इससे देखेंगे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और कमेंट भी करें। ठीक है, और मिलेंगे अगले वीडियो में। ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। धन्यवाद।